अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जनाब? ठीक है। आज हमारे पास ये रनाई का एक हीटर है, इसमें एक एरर आया। मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें एरर क्या है। ऑन मैंने कर दिया है। ये एरर दे रहा है 62 का। ये 62 का एरर, ये 62 का एरर क्या है ये भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन इसमें एक और भी एरर आता है, वो भी मैं अभी आपको दिखाता हूँ। एक तो ये आप नोट करें कि 62 का एरर है। इसको बंद करते हैं तो दोबारा हम ऑन करेंगे, फिर देखते हैं। ये देख 14 का एरर, ये 14 का एरर, पहले 62 का एरर आया, फिर 14 का एरर आया। दोनों एरर के बारे में जानते हैं कि ये दोनों एरर क्यों। जी, तो खोलने के लिए इसके लिए हमें चाहिए जी जनाब, एक ये चिमटी, एक प्लास, एक पेचकस, एक टेस्टर, एक मल्टीमीटर। तो हम इसको खोलते हैं। स्क्रूज वगैरह ओपन करेंगे हम इसके। ये फिलिप्स स्क्रू है जी। फिलिप्स का मतलब होता है 4 मुंह वाला स्क्रू ड्राइवर। ये स्क्रू ड्राइवर से हम इसको खोलेंगे। दोनों पेच हटके हैं सामने से जी। तो इसके बाद हम ये वाला सामने वाला एक ये स्क्रू है, गाड़ी में लगा हुआ, ये खोलेंगे, और ये लगा हुआ, ये खोलेंगे। ये थर्मोकपल बाहर आके जी, अब इसकी हालत देख लें आगे से किस तरह हुआ है। सबसे पहले तो हम इस थर्मोकपल को आगे से जो है ना अच्छी तरह रेक मार से साफ करेंगे। इसके लिए आपको ये एक रेक मार चाहिए, P320D इसका नंबर है, ये वाला। इस नंबर का आप रेक मार लेंगे। बहुत ही बारीक रेक मार होता है, तो इससे हम इसको साफ करेंगे। हम थोड़ा सा पीस ले लेते हैं एक साइड से। ये मार दिया बहुत है। तो इसमें हम थर्मोकपल को ये जो है इसको साफ करेंगे हम अच्छी तरह से। ऊपर से जितनी भी डस्ट है, कार्बन है, सारी उतारनी है आपने अच्छी तरह से। क्योंकि यही वो चीज़ है जिससे आगे जलना होता है, और अगर कार्बन आ जाए आगे तो ये टेम्परेचर को सही तरह सेंस नहीं कर जाता। और सेंस नहीं करेगा तो पीछे इसका जो सर्किट है वो इसकी रेजिस्टेंस सही नहीं बताएगा, जिससे वो थोड़ी देर बाद बर्नर को बंद कर देता है। आपके जो गैस वाला पॉइंट है उसको बंद कर देगा, गैस इनलेट का जो पॉइंट है उसको बंद करेगा, क्योंकि इसने कनेक्शन आगे ट्रांसफ़र करना होता है। अगर ये आपका ख़राब है तो फिर आगे आपका सिस्टम ये नहीं चलाएगा, गैस को नहीं चलाएगा, बर्नर इसका ऑन नहीं करेगा, ये सिर्फ टिक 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 करता ही रहता है। तो इसके भी एक रीज़न ये भी है कि आप इसको तब्दील कर दें। अगर आप के पास ये नया मौजूद है
रेजिस्टेंस पहले आप इसको चेक कर लेनी है। अगर इसकी रेजिस्टेंस वैल्यू पूरी है तो फिर आप इसको तब्दील ना करें, यही ठीक है। बस इसको अच्छी तरह रगड़ें, साफ़ करें। ये देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल क्लीन हो चुका है, साफ़ हो गया। तो अब हम इसको दोबारा फिट करते हैं। फिट करके देखते हैं कि क्या हमारा जो एरर है वो ठीक हुआ है या नहीं हुआ। इसको आप ऐसे दोबारा लगाएं इसके अंदर, इस तरह। स्क्रू लगा दें। यहाँ पे हमारा जो अर्थ का पॉइंट है वो आपको देखना है, निकल तो नहीं जाएगा, जो निकला हुआ था। इसको हमें इसमें लगाना है, देखिए निकला है। इसका आपने अर्थ का पॉइंट लगा दिया, इसमें लग गया, ठीक है। अब हम इसको चेक करते हैं सप्लाई दे के और गैस लगा के, क्या हमारा जो 14 एरर है वो रिमूव हुआ है या नहीं हुआ। नहीं हुआ तो फिर हम अगले स्टेप पे जाएंगे। पहला स्टेप तो इसका यही है जो मैंने आपको बता दिया है कि जिसका थर्मोकोल निकालें। थर्मोकोल का ज़्यादातर एरर आता है 14 एरर, और उसके बाद नेक्स्ट जो एरर आता है 14 का वो इनलेट का होता है। ये जो इनलेट है ये अगर ख़राब हो तो तब भी होता है, बर्नर ख़राब हो तब होता है, यहाँ से गैस लीक हो जाती है तब भी आता है। तो सबसे पहले तो हम इसको यहाँ टेस्ट करते हैं। ये हमने गैस का पैड इसमें लगा दिया है, तो अब हम इसको ऑन करते हैं। तो ये हमने ऑन कर दिया जी। अब हम ऑन करके देखते हैं। ये देखें CC2 का एरर आ रहा है। जी, तो दूसरा सलूशन जो है ना वो हमने ये बाहर निकाल लेना सारा, ठीक है। बाहर निकाल के, बॉडी से बाहर निकाल देंगे इसको, पेच वगैरह खोल के। उसके बाद फिर आपने ये जो है ना ब्लोअर, ये मोटर जो है, मोटर को खोलना है। ये स्क्रू लगे हुए हैं इस तरफ से, ये हम खोलेंगे इसके। ये देखें इस तरह से आपने सारे स्क्रू खोल लेने। 4 स्क्रू हैं, 2 ऊपर हैं 2 नीचे। इस तरह खोलने हैं। उसके बाद ये नीचे वाले भी खोलेंगे। खुल गया। मोटर खोलने के बाद आपने इसको, ये वाला स्क्रू खोलना है इसका, जो ब्लोअर का स्क्रू है। ये सिंपल आपने मोटर ऐसे बाहर निकालनी है। ये निकाल ली, इसका ये भी निकाल लें। ये आपकी मोटर बाहर, ये आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल
जैम है, ये देखें हाथ से भी बड़ी मुश्किल से फिर रही है। तो इसको हम थोड़ा सा रवा करेंगे। तो ऑयल लगाते हैं हल्का सा, इसके बुश होते हैं यहाँ पे, हल्का हल्का ऑयल लगा के रब करें। बड़ी सख्त हुई है ये, इसमें कचरा आया हुआ जिस वजह से जो है ना ये कुछ थोड़ी सी रमी होगी। आपने इसी तरह इसको जो है ना वो ऑयलिंग कर देनी है। इस तरह से भी आपने ऑयल लगा लेना इसको। तो इसको अच्छी तरह जो है ना, ये देखें अब जो है ना, ये देख सकते हैं आप, अब ये फिर रहा है। तो ये जैम था, जो इसका ब्लोअर है जैम था, इस वजह से भी एरर 14 आता है, एरर 14 इस वजह से भी आ जाता है। तो ये हो गया। अब हम ये जो ब्लोअर है इसको निकालेंगे। अब ये देखिए इस तरफ से ये नहीं निकलेगा क्योंकि ये सील्ड है, और इसको साफ़ करना है हमने, बड़ा गंदा हुआ है। और ये साइड है, इसमें एक ये स्क्रू लगा हुआ और ये स्क्रू, ये 2 स्क्रू लगाएंगे, प्लेट निकलेगी तो ब्लोअर पूरे का पूरा बाहर निकल आएगा। ये देखें यहाँ से डस्ट वस्ट है, ये भी क्लीन करना है आपने, और इसको धोना है, वॉश करना है आपने। ठीक है, इसको हम धोएंगे। ये कचरा छचरा है वो निकल जाए। एक थोड़ी देर के लिए हम छोड़ेंगे इसको। इसको इस तरह साफ कर लेना है। काफ़ी टाइम हो गया अब इसमें पड़े पड़े। ये इस तरह आपने इसको जो है, ये देखो मैल उतर रही है, तो इस तरह आपने सारा रब करके इसको निकाल लेना। ये इस तरह आपने देखें ये बिल्कुल क्लीन हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल साफ़ हो गया। अब हम इसको खुश्क करके लगाते हैं। तो ये भी हमने तकरीबन साफ़ कर लिया जी। ये जो निशान है ये इसके यहाँ पे बर्नर होता है, बर्नर चलता है, इसलिए ये आग के निशान है। तो बस ये हमने साफ़ कर लिया, इसको मैल शैल निकाल दिए। इसमें ये फिट करेंगे हम इस तरह। इसको लगाना है ऐसे, ये इस तरफ आ गया। तो ये है जी प्लेट इसकी, और इसमें ये बुश में हम ऑयल लगाएंगे। ऑयल भी लगा दिया हमने। इस प्लेट को इधर लगाएंगे। इसको कपड़े से थोड़ा सा ऐसे कर लो। ऐसे हम इस पर स्क्रू लगा दें।
जैसे फिट हो गया। अब हम इसको फिट करेंगे। तो ये हम मोटर इसमें लगाते हैं। ये जो कट है आपका मोटर का जो कट है ये वाला, ये बिल्कुल पेज के सामने हो, ये इस ऐसे ये देखिए पेज के बिल्कुल सामने। बस अब इसको पेज को टाइट कर दें। टाइट हो गया पेज। अब इसको ये जो इसके 4 पेज हैं मोटर की बॉडी के साथ ये लगाते हैं। ये पेज लग गया बॉडी के। हम इसको कैपेसिटर का पेज लगाएंगे। लग गया। अब इसको चेक करते हैं हम। ये देखें बिल्कुल फिट हो गया, पानी की तरह चल रहा है, रवा हो गया अच्छी तरह से। इधर से आप थोड़ा सा ऑयल और भी ऊपर से लगा दें ताकि ये रवा रहे और जहाँ पे जंग जंग वगैरह ना लगे। इधर भी तो ये अब हम बॉडी नीचे रख लिया। हम बॉडी में ये फिट करेंगे। इस तरह से अब इसमें रखने से पहले ये देखें कि ये आपका एक कट बना हुआ है, ठीक है, ये कट और ये जो है ये कट इसमें आएंगे और इसी तरह ये कट बना हुआ है, ठीक है, ये वाला और ये वाला कट इसमें आएगा। ये आप देख सकते हैं एक कट इस तरफ आया है, एक कट इस तरफ आया है, ठीक है। तो इसको हम ऐसे उठा के ये ऐसे बैठ गया, ये ऐसे बिठा देना इसको, ठीक है। तारे वगैरह देख लेनी है, कोई तार नीचे ना आई हो, बिल्कुल परफेक्ट जगह पे इसको होना चाहिए। ये देखें ये बैठ के जी वैसे भी बैठ के ये बिल्कुल ठीक है जी। तो वॉइस वगैरह ध्यान से देखें। सबसे पहले हम इग्निशन का जो पॉइंट है ये वाला लेटर का ये लगाएंगे। ये बीच में ये देखें ये इसका पॉइंट बना हुआ, ये देखे थे ये वाला, इसको लगाएंगे हम ये इग्निशन पॉइंट। ये ऐसे आगे करके दबा दें, बस ये हमारा इग्निशन का पॉइंट ओके हो गया। अब ये हमारी जो ब्लोअर की मोटर है ये इसका पॉइंट ये बना हुआ, ये वाला यहाँ पे, ये यहाँ पे भी लग गया। ठीक है जी, ये इसका सेंसर है, ये हम बॉडी में लगाएंगे, इसको फिट करेंगे। ये यहाँ पे बॉडी का ये पॉइंट लगता है, ये यहाँ पर रख के आप इसको ऐसे दबा दें, ठीक है। ये यहाँ पे लग गया, ठीक। ये तारें आ गई इसकी। तो उसके बाद ये ऊपर वाला है, ये आपने एहतियात से लगाना। ये कुछ इस तरह से ये फिट हो गया। ये जो है ये अर्थ का पॉइंट है, ये देखें बॉडी के साथ लगा हुआ। ये अर्थ का पॉइंट आप इस तरह फिट कर दें।
ये स्विच है, ये वाला जो ये 62 का एरर था, ये स्विच जो है ना, ये अगर ये देखें, ये जाली खोली है तो ये स्विच ओपन हो जाएगा, तो वो एरर देगी कि ये आपकी ये जो जाली है ये क्लोज नहीं है, ओपन है। ये यहाँ देखें आप, ये इसको हम ये देखें, ये क्लोज हो गया, ये देखो ये ओपन हो गया, ये क्लोज हो गया। ठीक है जी। अब इसको हम ऐसे ऊपर करके इसको हम यहाँ फिट करेंगे। ये हम बॉडी के जो स्क्रू हैं ये लगा लेते हैं। साइड ये जो हमने गैस का पार्ट निकाला था, ये देख लें, ये इसको लगाते हैं ऐसे करके इसके अंदर से। तो ये साइड पहले आपने नहीं लगानी, ये वाली लगानी है, पेचों वाली साइड पहले अंदर वाली, क्योंकि इसके साथ हमने ये ओपन ट्रांसफार्मर लगाया था एक्स्ट्रा 110 का। तो ये पहले हम इसको पेच लगाते हैं। ये हम पहले इसमें ये लगाएंगे, देखें जी, ये इस तरह से, ताकि ट्रांसफार्मर पर रख कर इसमें पेच लगा दे, ऐसे टाइट हो गया। अब ये दूसरी साइड जो है ना इसकी, अब ये पेच है इसको, ये दूसरी साइड का पेच भी इस तरफ है, ये हम लगाएंगे। ये आप देख सकते हैं कि ये पेच है दूसरी, जहाँ पे पेच लगेगा ये हम दूसरा पेच लगाएंगे जी इसमें। जी तो अब हम इसको गैस लगाते हैं जी। ये हमने गैस का पाइप लगा दिया जी। टाइट कर दिया और अब हम चेक करते हैं जी इसको कि आया ये एरर इसका दूर हो गया नहीं हुआ। तो ऑन करते हैं हम इसको। तो ये देखें जी, ओके हो गया। तो ये हमारा मसला हल हो गया। आप देख सकते हैं कोई एरर नहीं है फ़िलहाल, ये बिल्कुल फिट हो गया और चल गया। तो ये इसका हाल था। एक तो थर्मोकपल इसका साफ़ किया था, लेकिन ये प्रॉपर नहीं चल रहा था, तो इसलिए हमने दूसरा हल निकाला है इसको। क्योंकि ये ब्लोअर मोटर जो थी इसकी, ये भी जैम थी थोड़ी सी, तो जिस वजह से ये एरर आ सकता है। दोनों सूरतों में ये एरर आते हैं। तो हमने दोनों चीज़ को ओके कर दिया और अब ये बिल्कुल ठीक हो गया। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।